مدرسۃ الاسلام یونیورسٹی میں. سندھ مدرسۃ الاسلام یونیورسٹی کے ہی اسٹوڈیو سے اس وقت ہم براہ راست موجود ہیں ہائر ایجوکیشن ٹیلی ویژن چینل پر, جس کا لنک ہے edu.hec.gov.pk, جس پہ آپ ہمیں لائیو دیکھ بھی رہے ہیں اور باقی بھی جب چاہے ہمیں لائیو دیکھ سکتے ہیں. سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ججز کے پینل اس وقت ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں, میم جبین, سر کاشف اور سر عدنان اشرف. ایک اور ٹیم ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہے اپنے پروجیکٹ کے ساتھ. انٹروڈیوس کراتے ہیں آپ کو زیڈ ڈاگ سولوشن سے, جن کا تعلق مہران یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی سے. السلام علیکم ٹیم. زیپٹاکس کیا معنی ہے, کیوں رکھا ہے ٹیم کا نام یہ؟ سر بیسکلی میم بیسکلی اس کے پیچھے ایک بہت بڑی ہسٹری ہے, تو 5 منٹس میں بہت بڑی ہسٹری, بہت چھوٹا سا 1 or 2 سینٹینس میں ذرا بتا دیں. یہ میم ہمارے مطلب ایک ریلیٹیو نے کہا تھا کہ زیپٹاپ سے اور ڈومین میں مل گیا تھا ایزیلی, تو ہم نے رکھ لیا. اوکے, تو چلیے خود کو بھی انٹروڈیوس کرائیے اور اپنے پروجیکٹ کو بھی. ہلو, السلام علیکم, میں ایران ساری ہوں, یہ سعد ہیں اور یہ وجے ہیں. ہمارا جو پروجیکٹ ہے بیسیکلی وہ ہے واٹر پہ, واٹر کو ری یوز کیسے کیا جائے اور اس کی ریوزیبلٹی کو کیسے بڑھایا جائے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایئر 2025 تک پاکستان میں پانی نہیں ہوگا, اور ایئر 2050 تک ورلڈ وائڈ 2/3 پاپولیشن کو پانی اویلیبل نہیں ہوگا, مطلب کہ پوری اسکارسٹی آ جائے گی ورلڈ میں. تو اس وجہ سے یہ ساری جو یہ چل رہی ہیں حالات وغیرہ, اس کو مزے نظر رکھتے ہوئے ہم نے ایک آئیڈیا پرپوز کیا ہے, اس کا نام ہے لائک ود آؤٹ واٹر. وہ ہم نے یوں کیا ہے کہ لائک آپ کو اگر مطلب جیسے آپ صبح صبح اٹھتے ہیں اور آپ پانی یوں بہا دیتے ہیں فار لائک برش کرنے کے لیے بھی, آپ جب لیتے ہیں تو نل کھلا چھوڑ دیتے ہیں, پھر فیس واش کے لیے یا جو بھی اور آپ کے ایرانڈ سے جو آپ رن کرتے ہیں, تو بالکل آپ پانی کو وہ ایک نگلیکٹ کر کے رکھ دیا ہے آپ لوگوں نے. تو یہ ہمارا ایک سولوشن ہے کہ ہم پانی کو ری یوز کیسے کریں, اور اس کے لیے ہم پہلے ایک ویڈیو دکھائیں گے. Water in Karachi. Hundreds have been queuing at this water board office under a hot sun for 7 hours. جیسے کہ آپ نے بھی ویڈیو میں دیکھا, یہ تو صرف ہم نے ایک بریف وہ دکھایا ہے کہ صرف ایک ہی یوز دکھایا ہے. جیسے صرف اس میں ٹوائلٹ فلش کی جو وہ ہے اس میں بھی مور دین اے گیلن واٹر پڑتا ہے. تو ابھی جو ہمارا یہ پروجیکٹ کا نام ہے ود آؤٹ واٹر, اس میں انٹروڈکشن میں یہ ہے کہ جو بھی ویسٹ پانی ہمارے گھر میں سے جنریٹ ہو رہا ہے, جیسے کہ بیسنس ہیں, کچن ہے, لانڈری ہے, یا اور بھی جو آپ کے گھر میں بہت ساری جگہوں سے جیسے پانی وہ ہوتا ہے, اس کو ہم ایک ری یوز کرنے کے لیے ہم نے وہ جو سسٹم بنایا وہ یہ ہے کہ ہم اس پانی کو لیں گے اور اس پانی کو ایک ریزرور میں کریں گے, اور اس کے بعد وہ جو ہے فلٹر کریں گے. فلٹر کر کے وہ کیا ہوگا, وہ آپ ری یوز کر سکتے ہیں اپنے ہاؤس ہولڈ میں, اس کو بھی اور فلٹر کر کے ہم اس کو ایز اے پانی پینے کے لائق بنائیں گے. تو
प्रपोज सॉल्यूशन में जैसे कि ये हमारा एक मॉडल बना हुआ है, वॉशरूम, किचन, लॉन्ड्री या जो भी और भी हैं, मतलब जहाँ जहाँ से पानी की वो आउटकम्स आपके घर में आ रही हैं, आप वो उस मॉडल कंटेनिंग फिल्टर्स। अब फिल्टर में क्या है हमारे पास, हमारे पास दो चीज़ें हैं, एक तो है मेश मेश पैक, जिसमें सारे जो सॉलिड्स हैं वो आपके पानी से अलग हो जाएंगे, जैसे कि ग्रीज है या फिर ये हेयर होते हैं आपके पानी में या और भी कुछ भी चीज़ें, जैसे किचन का पानी होता है तो उसमें काफ़ी सारा वो होता है, वो कचरे को अलग कर देगा और बाकी क्या बचेगा, पानी बचेगा। लेकिन पानी क्या है, कंटेमिनेटेड है, उसमें बहुत सारे ऐसे पेस्टिसाइड्स वगैरह होते हैं या बहुत सारे ऐसी और भी चीज़ें होती हैं, ऑयल होते हैं या जो भी है। अब वो क्या करेगा, हमने यूज़ किया है सैंड फिल्टर, वो क्या करेगा, वो उसमें से ऑडोर रिमूव करेगा और बहुत सारी चीज़ें भी, मतलब जैसे भी केमिकल्स वगैरह, वो रिमूव कर देगा। अब इसका जो हमारे पास आउटपुट हो रहा है वो आ रहा है हाउस होल्ड पर्पजेज के लिए, जो आप यूज़ कर सकते हैं नहाने में, ब्रश में और भी बहुत सारी चीज़ों में। अब उसको हम आगे जो प्रोसीड करेंगे, फिर हम लगा रहे हैं रिवर्स ऑस्मोसिस फिल्टर, जिससे हम जिससे जो है वो ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड कर सकते हैं। ये हमारा एक मॉडल है और इसके आगे आपको साथ बताएंगे। जो हमारे कंपटीटर्स हैं वो हैं ग्रे वाटर सिस्टम मॉडल एंड वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट मॉडल, एंड देन उसके बाद ये हमारा फाइनल, मतलब हम जो है इनसे डिफरेंट किस तरह से हैं, हम कॉस्ट के थ्रू इनसे हम जो मॉडल जो बना के दे रहे हैं वो लेस कॉस्ट में बना के दे रहे हैं। उसके अंदर हमारा जो टैंक है वो 7500 का मैच बैग जो हम जो ले रहे हैं वो ले रहे हैं 12,000 to 3,000 तक, और रैपिड सैंड फिल्ट्रेशन जो हम यूज़ कर रहे हैं इसमें 10,000 तक ले रहे हैं। रिवर्स ऑस्मोसिस इसके अंदर बेसिकली हम 19,000 का ले रहे हैं, एंड अदर एसेसरी हमारी 5,000 to 10,000, जो टोटल जो कॉस्ट बनती है इसकी 50,000 बनती है विदाउट मेंटेनेंस कॉस्ट के। और ये हमारा बिजनेस मॉडल है आगे बढ़ो, देन फ्यूचर वर्क ये है कि फिलहाल हमने जो भी सिस्टम जो हमने डिज़ाइन किया वो एक पर्टिकुलर एक सिंगल होम के लिए डिज़ाइन किया है, तो हमारे फ्यूचर वर्क इस तरह से होगा कि हम एक डिस्ट्रीब्यूटेड सोसाइटी के लिए सिस्टम को डिज़ाइन करेंगे। जो हमने एज्योर के अंदर जो हम इसके अंदर चीज़ जो यूज़ करेंगे वो यूज़ करेंगे इसकी वर्चुअल मशीन और डेटाबेस। थैंक्स सर। एक और एडिशन ये है कि लाइक जो हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं वो तकरीबन हमें लाइक उनका जो एक मॉडल है अगर आप पूरा मतलब हिसाब लगा लें उसकी फिटिंग वगैरह का, वो हमें पड़ रहा है तकरीबन 3,47,000 का पाकिस्तानी रुपीज़, और हमारा जो आपको पड़ रहा है वो 50,000। तो कॉस्ट हमने बहुत रिड्यूस कर दी है, और जैसे कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं या इवन अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं वहाँ पर बहुत पानी की किल्लत होती है, और तकरीबन 1,800 बच्चे हर रोज़ मर रहे होते हैं पानी की किल्लत की वजह से। या हमारे यहाँ पाकिस्तान में देख लें तो आप थर्ड की केसेस देख लें, वो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि डिहाइड्रेशन, मेल न्यूट्रिशन, ये उनके बहुत बड़े रीजन हैं उनकी डेथ के। सो दिस इज इट, दैट्स इट, एनी क्वेश्चन? दैट्स नाइस। दैट्स अ सोशल एस्पेक्ट बहुत अच्छी तरह कवर करने की कोशिश की है माशाल्लाह। Have you seen Singapore? As I've been doing it a lot, and different countries mein bhi aise hi hai. Wastewater jo aapne competitor kaha tha, it's a well established or authentic certification hai, verify hota hai ki pani bilkul peene ke kabil hai, treatment ke kabil hai. आप कहते हो कॉम्पिटिटर हैं, दैट्स वेरी एक्सपेंसिव। इसके अलावा भी उनके मॉड्यूल्स बनना शुरू हो गए हुए हैं जहाँ पे वो डिस्टेंट एरिया पे रखते हैं। मुझे नहीं मालूम कि ये जो पानी, अगर मैं अपने घर में मेट्रोपोल एरिया में कराची में हूँ, तो ये पानी घर कैसे पहुँचेगा? वो प्रॉब्लम जो वहाँ पे पानी की अनअवेलेबिलिटी का है, वो वाटर शॉर्टेज का है या वाटर की ट्रीटमेंट का है? दो अलग अलग केसेस हैं। वाटर जो है यहाँ से वहाँ सप्लाई कैसे होगा? इसके अलावा ये भी हो सकता है, मुझे नहीं पता कि एज्योर को आप कैसे लेकर आओगे, वो थोड़ा अनक्लियर है, लेकिन एज्योर के ऊपर क्या ये हो सकता है, सजेशन है इसको लेने, हो सकता है आप भी ऐसे ही कर रहे हो, कि ये जो डेटा है डिफरेंट हाउसेस का, वो अगर किसी एक जगह है तो वाटर शेयरिंग भी हो सकती है। यू नो, सुबह आप नल खोलते हैं पानी नहीं होता, लेकिन साफ वाले पड़ोस वाले के पास पानी की टंकियाँ भरी होती हैं या ट्रीटमेंट हो रही है, सो इवन दैट कैन बी शेयर्ड। सो एज्योर को इस तरह ले आए को IoT करके क्वाइट पॉसिबल की आइडिया पे काम हो सके। लेकिन मेरा पॉइंट वहीं पे है कि वाटर शॉर्टेज और वाटर ट्रीटमेंट और फिर एक डिस्टेंट के ऊपर ये कवर कैसे करेगा, इसको कैसे हाईलाइट करते, कैसे देखते हो आप इस चीज को? सर बेसिकली हमारा जो अभी मॉडल बना है वो सिर्फ एक घर की मतलब एक घर छोटा सा आप ले लें जिसमें कि 5-7 बंदे हों, एक जितने भी बंदे हों, हमने सिर्फ अभी तक घर में रखा हुआ है। फ्यूचर वर्क हमारा ये है कि हम डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम बनाए, अभी तक जो हमने वो किया हुआ वो बहुत छोटे मतलब पैमाने पर है जो सिर्फ एक घर को कवर करता है। रही बात इसकी, तो वैसे तो टैंकर चल रही रहे उसे। आपके इनोवेशन क्या है? आपने सैंड फिल्टर लिया या लिया? एक सजेशन है, महरान यूनिवर्सिटी में ही नैनो टेक्नोलॉजी पे काम हो रहा है, वहाँ पे एक फिल्टर पैटेंट इस वक्त मौजूद है कि जिसको आप ऑयल जैसे भी पानी है उसको रखें और वो उसमें से निकलेगा। शायद US पैटेंट हो चुका है,
नैनो फिल्टर है और बनाया भी वो इस प्लास्टिक लाइक मटेरियल से हुआ हुआ है, और बॉटल जो होती है ना शायद इनसे ज़्यादा डिटेल्स वहाँ आपको मिल जाएंगी वेबसाइट पे भी, लेकिन उन्होंने बनाया अगर आप वो लेंगे तो शायद वो इससे भी कम, आपने शायद 800 रुपीस का टोटल 50,000 का, लेकिन आपका जो फिल्टर है दैट इज़ कॉस्टिंग यू मच मोर, अगर आप वो फिल्टर भी लगाते हैं तो आपका ये भी काम शायद और कम हो जाए। सर वो हम लगा ले, लेकिन जो घर से पानी निकलता है जैसे कोई भी बैथिंग वगैरह के जो शैम्पू वगैरह जो आजकल है या फिर इवन सोप्स वगैरह, ये जो इसमें बहुत सारा केमिकल होता है, हम वाटर डिपार्टमेंट भी गए थे रिसर्च करने, तो उनकी सिर्फ एक लैब पे जो खर्चा आ रहा था वो 4 to 5 lakhs आ रहा था अगर वो सारा खुद का बना रहे। अगर आप पूछ रहे हैं इनोवेशन के बारे में तो वो ये जो हमने पानी फिल्टर कर रहे हैं ना, पहले कोई ऐसा कोई सिस्टम नहीं बना जिसमें मैश से निकले और फिर उसमें जाए और फिर औरों को, ये कंबाइंड सिस्टम जरूर मिलते हैं और वो होता है कि लेकिन वो बहुत कॉस्टली पड़ते हैं। हमारा ये है कि कॉस्ट में जो है वो बहुत कम है। अभी कितना कहाँ तक काम मौजूद है? 60 to 70% तो तक, मतलब ये है कि हाउस होल्ड तक पानी आ रहा है। अब पीने का पानी वो हमें उस पर ज्यादा रिसर्च करनी है क्योंकि पीने में हम वो नहीं ले सकते ना रिस्क। टेस्टिंग हो गई साइन अप किस प्रोडक्ट की? टेस्टिंग हो गई सर, टेस्टिंग अभी है। ठीक है, और मेरा इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ये बताइए कि जैसे अदनान ने बताया था कि वाटर शॉर्टेज या वाटर ट्रीटमेंट, तो जाहिर है ये वाटर ट्रीटमेंट को डिस्कस कर रहा है, वाटर शॉर्टेज से मेरे ख्याल है इसका इतना कॉम्बिनेशन नहीं है। अब ये मुझे बताइए कि ये जो आपने जो किट बनाएंगी, ये जो सारा सिस्टम बनाया, इसकी मेंटेनेबिलिटी क्या है, क्या कितना मेंटेनेंस कॉस्ट आएगी इसकी? सर मेंटेनेंस कॉस्ट तो आपके घर के ऊपर है, आप घर में कितने यूजेज कर रहे हैं, आपके घर में लाइक एक होता है ना किसी घर में ज्यादा बंदे होते हैं तो ज्यादा वहाँ पर मैश बैग में उतना ही ज्यादा कचरा आएगा, तो वो तो आपके घर पे डिपेंड करता है, बंदों पे डिपेंड करता है, तो मेंटेनेंस कॉस्ट तो बाद में ही आएगी जब आपके घर की मालूम। ठीक है, तो वो एक यूनिट जो है वो कितने कितने रूम्स को या कितने कोई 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 ऐसा है आपके पास यूनिट को कवर करता हो? घर तो एक 400 गज का भी हो सकता है, 200 गज का भी हो सकता है, 120 yards का भी हो सकता है, तो उसकी कवरेज किस तरह रखी है आपने? सर कवरेज ये है कि रिजर्वायर्स जो हमारे पास है वो डिफरेंट होंगे। फॉर एग्जाम्पल ये जो हमने किया था वो 450 पे किया था, 450 लीटर्स पे। अगर आपका घर छोटा है या आपका घर बड़ा है, जैसे अभी आती है 220 की आती है लीटर्स की, और एक आती है 450 की ना बड़ी में बड़ी, तो वो आपके डिफरेंट होंगे। अच्छा, रिजर्वायर्स अलग अलग रखेंगे, जैसे आपने कहा कि अब ये चला जाएगा फ्लश के अंदर पानी चला जाएगा, तो ये एक अलग इसकी यूजेज है। ठीक है, और एक पानी की शायद हमें जरूरत हो एग्री पानी पौधों में दरख्तों में डालने के लिए, उसमें हम यूज करते हैं जैसे किचन का पानी है, उसकी नॉर्मल ट्रीटमेंट ये होती है कि अगर वो किचन का पानी डायरेक्ट अगर आप लॉन में डाल दें या कैरी में डाल दें तो प्लांट्स के लिए बहुत हेल्पफुल होता है। ठीक है, तो अब इसके रिजर्वायर आप अलग अलग बनाएंगे या एक ही ट्रीटमेंट, एक ही तरह का ट्रीटमेंट होगा, एक ही रिजर्वायर होगा? सर एक्चुअली जो पानी हम ले रहे हैं वो अभी तक तो साथ ही ले रहे हैं। ठीक है, साथ ही ले रहे हैं फिलहाल, एक ही साथ ये मॉडिफिकेशंस हो सकती हैं। ठीक है, अच्छा हमें 15 से 20 दिन के अंदर कुछ इस तरह का चाहिए कि आपके पास एक वर्किंग मॉडल हो जिसके अंदर ये प्रोजेक्ट चल रहा हो। ठीक है, अगर ये प्रोजेक्ट पूरा का पूरा चल रहा हो और इसके साथ जो है वो अजूरे वाली जो आपने बात की है कि उसको आप किस तरह करेंगे और किस तरह यूजेज करेंगे, तो वो चीज इसका मस्ट पार्ट है कि वो उसके अंदर आप माइक्रोसॉफ्ट वाली चीजें कैसे यूज कर रहे होंगे। और दूसरा ये कि प्रोजेक्ट की जो भी आपने कॉम्पिटिटर या उन चीजों का नाम बताया है तो उनकी जो फीचर्स वो दे रहे हैं और जो फीचर्स आप दे रहे हैं, क्योंकि कॉस्ट आप एक्चुअली इस वक्त कॉस्ट के ऊपर एनालिसिस कर रहे हैं कि 3.5 lakh और 50,000, तो आपके फीचर्स क्या हैं, उनके फीचर्स क्या हैं, क्या है, दोनों बराबर बराबर हैं, तो चलो ठीक है, ऐसा ना हो कि आप कोई एक ही चीज दे रहे हो और वो फीचर वाइज उनका फीचर सेट बहुत ज्यादा रिच हो, तो ये आपने जरूर रिसर्च करनी है और ये देखनी है। और तीसरी चीज़ ये है कि मार्केट के अंदर जो जो इंडस्ट्री के जो लोग हैं, जैसे आपने बताया वाटर डिपार्टमेंट के, उनसे इन टच हो जाएं या उनका अगर कुछ जिक्र कर दें अपनी प्रेजेंटेशन के अंदर, तो ये भी बहुत ज़्यादा वैल्यू एडिशन आपकी जो है ना वो प्रोजेक्ट के अंदर ऐड करेगी। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। मेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी से एक और टीम टॉक्स हमारे साथ तक मौजूद थी, जिन्होंने एक बहुत अच्छा अपना प्रोजेक्ट बहुत अच्छे अंदाज में पेश किया है, जजेस की जानब से जो भी सवाल उठाएगा उसका जवाब भी बेहतर अंदाज में उन्होंने दे दिए हैं। सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, कुछ और टीम भी इस वक्त लाइंड अप है जो कि वन बाय वन यहाँ पर आएंगी, और आज लास्ट डे है तो मैक्सिमम टीम यहाँ पर आके अपने प्रोजेक्ट को प्रेजेंट करने के लिए बेताब है। छोटे से ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो एक और टीम हमारे साथ होगी, हमारे साथ रहेगी।